तो आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे ओला के F75 मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड को। इसके अनबॉक्सिंग में चेक करेंगे इसकी बिल्ड क्वालिटी, डिज़ाइन, न्यू कलर जो मिल रहे हैं, न्यू डिज़ाइन मिल रहा है, वो आप लोगों को चेक करके बताऊंगा। साथ साथ रेकमेंड भी करूंगा कि ये कीबोर्ड लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। वैसे तो मुझे तो लगता है कि ये रेकमेंड है क्योंकि काफ़ी कमाल का कीबोर्ड होने वाला है ये। तो इसके साथ साथ जो इसकी जो प्राइस है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। काफ़ी एक्सपेंसिव है, बजट एक्सपेंसिव है, ठीक है। तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। तो चलिए फिर अनबॉक्सिंग की तरफ चलते हैं। Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? ओके, तो यहाँ पर सबसे पहले हमें मिल जाता है पुलर। अगर कीज़ वगैरह निकालना हो तो कुछ इस टाइप का जो है पुलर मिलेगा। हम इसको जो है ओपन भी कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि कुछ इस टाइप का जो है पुलर मिल जाता है। ओके, तो इसको रखते हैं हम साइड पे। यहाँ पर 2 एक्स्ट्रा ग्रीन स्विच मिल रहे हैं, तो ये आप लोग देख भी सकते हैं। वैसे तो ये इतनी जल्दी ख़राब तो नहीं होते हैं, फिर भी एक्स्ट्रा इन लोगों ने दिए हैं। इसके साथ में जो है ना टाइप सी मिल जाती है केबल, और केबल की जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी कमाल की है।
काफ़ी अच्छी क्वालिटी मिल रही है। ओके, तो यहाँ पर जो है ना गाइड बुक मिल जाती है। अगर तो इसका कुछ समझ ना लगे तो इसका यूज़ कर सकते हैं। टाइप सी वगैरह के बारे में बताया कि ये ब्लूटूथ है और जो है ना किसका यूज़ करते हैं। तो ये कार्ड मिल जाता है और इसमें मेंशन क्या है कि कहाँ कहाँ पर क्या क्या लगा हुआ है, और मैकबुक हो गया, विंडोज़ वगैरह का हिसाब किताब इन लोगों ने इसमें कार्ड में दिया है। तो हम इसको भी रखते हैं साइड पे। ओके, तो यहाँ पर आ गया है हमारा कीबोर्ड। मेन चीज़ जो इसका, जो सबसे पहले बात करते हैं इसके कलर्स की, तो बेबीज कलर टाइप है, मुझे काफ़ी पसंद आया है कलर। यहाँ पर जो है ना अल्फ़ाबेट्स नहीं नज़र आ रहे, वो कहाँ पर है, तो इन लोगों ने जो है अल्फ़ाबेट्स इस साइड पे दिए हैं, नीचे वाली साइड पे। तो ये आप लोग देख सकते हैं, ये काफ़ी अच्छा है। हम काफ़ी देर से टाइपिंग करते हैं तो जो है ना जो अल्फ़ाबेट्स है वो जो है ना मिट जाते हैं, रिमूव हो जाते हैं, ठीक है। तो ये रिमूव होने वाला काम नहीं है। तो ये आप लोग देख भी सकते हैं कि यहाँ पर इस साइड पे जो है इन लोगों ने जो है ना अल्फ़ाबेट्स मेंशन किए हैं। ये काफ़ी अच्छा मुझे कॉन्सेप्ट लगा है, एक न्यू डिज़ाइन के साथ आता है और काफ़ी मतलब कि एक जो है ना एक न्यू चीज़ है और काफ़ी सॉफ्ट सी चीज़ मुझे लगी है इसके अंदर। और इसका जो ब्राइटनेस वगैरह है वो भी कंट्रोल कर सकते हैं, और इसके RGB भी है जो है ना वो भी एक ही बटन से जो है कंट्रोल किए जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दें तो इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है, बिल्ड क्वालिटी नो डाउट काफ़ी अच्छी क्वालिटी, सॉलिड प्लास्टिक है बट काफ़ी भारी भी है, ठीक है। और ये है कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी में मिल रहा है। ओला की जो है ना सबसे अच्छी क्वालिटी मुझे ये इस कीबोर्ड में लगी है, और पैसों के हिसाब से देखे जाए तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी मिल रही है। तो यहाँ पर जो है बेस भी काफ़ी अच्छी दी है। तो यहाँ पर जो है ना ये क्लिप्स भी मिल जाते हैं, और क्लिप्स में भी जो है ना बेस मिल रही है, आप लोग देख सकते हैं रबर बेस है, ठीक है। तो ये काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी में मुझे लगा है, तो ये अच्छी चीज़ मुझे लगी। ओके, तो यहाँ पर जो है ना एक ब्लूटूथ डिवाइस मिल जाती है, इन लोगों ने यहाँ पर अच्छी चीज़ लगाई है और मैग्नेट के साथ है, ठीक है। और ये जो है ना 2.4G और ब्लूटूथ का भी जो है ना ऑप्शन दिया है, और ये आ जाता है टाइप सी। ओके, तो यहाँ पर जो है ना मैं आप लोगों को चेक करवाता हूँ इसकी जो ब्राइटनेस है कीबोर्ड की। नो डाउट काफ़ी अच्छी ब्राइटनेस मिल रही है, आप लोगों ने देख भी लिया। और इसको जो है ना कंट्रोल करने का ये ऑप्शन है, ये जो व्हील मिल रहा है यही आपको जो है ना इसमें ब्राइटनेस हो गया और फंक्शंस कीज़ वगैरह होगी वो चेक कर सकते हो। इसके अंदर जो है ना ये आप लोग देख सकते हैं, मैंने ब्राइटनेस बिल्कुल ज़ीरो कर दी, ज़ीरो भी कर सकते हो और लो भी कर सकते हो और हाई भी कर सकते हैं। इसी के साथ जो है ना कंट्रोल कर सकते हैं। ये अब होगी फुल ब्राइटनेस, ठीक है। और इसका बटन दबाऊंगा तो हमारे जो फंक्शंस कीज़ है, जो RGB है, इफ़ेक्ट्स हैं, वो जो है मिलेंगे, ठीक है, इसी बटन से। तो आप लोग देख सकते हैं यार, ये जो इन लोगों ने यहाँ पर एक डिज़ाइन जो दिया है, यहाँ पर ही जो है ना मेंशन कर दिया अल्फ़ाबेट्स के ABCDEFG जो भी है। यहाँ पर कंट्रोल का बटन यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है, ऊपर वाली साइड पे नहीं है, इस वाली साइड पे। ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा है। तो चेंज करते हैं दूसरा कोई। ओके, तो यहाँ पर एक ये इफ़ेक्ट आ जाता है, सब इफ़ेक्ट जो है ना इसी में ही बटन में मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर गेमिंग जो इफ़ेक्ट है वो भी मिल जाता है, वो आएगा थोड़ी देर बाद, इसी में ही आता है। तो यहाँ पर कुछ इस टाइप के जो है इफ़ेक्ट्स मिल रहे हैं। तो ये आप लोग देख सकते हैं, मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद आया और ये मैं ट्राई करूँगा ये मैं खुद भी बाय कर सकूँ, और ये मैं बाय कर लूँगा इंशाल्लाह। ओके, तो यहाँ पर इफ़ेक्ट्स जो है ना काफ़ी अच्छे मिल रहे हैं। तो ये आ गया गेमिंग मोड, ठीक हो गया ना। ये आप लोग देख सकते हैं कि ये गेमिंग मोड है। ये यार ये आप लोग देखें कि ये एक जो न्यू चीज़ इन लोगों ने दी है ना, ओला वालों ने, ये काफ़ी मुझे अच्छा लगा। ये देखें इस साइड पे जो है ऊपर वाली साइड पे नहीं है, नीचे वाली साइड पे जो है इफ़ेक्ट्स मिल जाते हैं, और अच्छा है, मज़े का है। ये आप लोग देख सकते हैं।
ओके तो यहाँ पर जो है ना ये ख़त्म हो जाते हैं। ओके तो इसकी जो कीबोर्ड की जो साउंड है वो भी सुना देता हूँ, बट इसकी जो कीबोर्ड की जो की साउंड है ना वो मुझे पर्सनली बहुत अच्छी लगी है, क्योंकि काफ़ी आवाज़ नहीं करती है। तो ये आप लोग देख भी सकते हैं, सुन भी सकते हैं, बल्कि मैं सुना ही देता हूँ आप लोगों को। तो ये आप लोग सुन सकते हैं कि इसके जो कीबोर्ड की जो की साउंड है वो काफ़ी सॉफ्ट सी है, जैसे सॉफ्ट सा कलर मिल रहा है, ग्रेडियंट कलर है ये, तो वैसे ही जो है ना की साउंड भी जो है सॉफ्ट सी जो है मिल रही है। तो मुझे पर्सनली बहुत पसंद आया और ये मैं हाईली रेकमेंड भी कर रहा हूँ कि आप लोगों ने कोई भी कीबोर्ड बाय करना है तो ओला का F75 ये ज़रूर बाय कीजिएगा, और काफ़ी अच्छा कीबोर्ड मुझे लगा है। ओके गाइस, तो ये आप लोगों को कैसा लगा मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड ओला का? मुझे पर्सनली काफ़ी पसंद आया और ये मैं हाईली रेकमेंड भी कर रहा हूँ कि अगर तो कोई कीबोर्ड बाय करना है 60% में तो ये इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। काफ़ी कमाल का कीबोर्ड मुझे लगा है। तो अगर तो ये आप लोगों को अच्छा लगा और आप बाय करना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर आपकी स्क्रीन के सामने आ रहा है, शॉप का जो एड्रेस है वो भी आप लोगों की स्क्रीन के सामने आ रहा है, तो कॉन्टैक्ट करके ओवरऑल पाकिस्तान में जो है डिलीवर कर सकते हैं। और ऐसे गेमिंग प्रोडक्ट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक भी कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।